बात करेंगे मौसम के हवाले से। पेशावर में तेज हवाएं चली, आंधी से बिलबोर्ड्स गिर गए। महकमा मौसमियात ने रात को पेशावर समेत मुख्तलिफ इलाकों में बारिश की पेशगोई भी की है। वफाकी वजीर खुर्रम दस्तगीर इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। हमने एक आइन के तहत मैदान मौजूद है। अगले इंतखाबात अक्टूबर 2023 में मुतवक्को हैं, जब इंशाअल्लाह अगस्त 2023 में मौजूदा कौमी असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करेगी। तो अक्टूबर